हमको को बन बिकर ने यह हदीस बयान की वो कहते हैं कि इस हदीस की हमको को लेस ने ख़बर दी लेस अकील से रवायत करते हैं अकील इब्न शहाब से वो अरवा बिन जबैर से वो उम अलमोमिन हज़रत आयशा रज़ी उल्ला से नकल करते हैं कि उन्होंने बतलाया कि कि़रत अलैहि वसल्लम पर वही का इब्तदाई दौर अच्छे सच्चे पाकिज़ा ख़्वाबों से शुरू हुआ अबसल्लाह अलैहि वसलम ख्वाब में जो कुछ देखते वो सुबह की रोशनी की तरह सही और सच्चा साबित होता फिर मन जानिब कुदरत अब अलैहि वसलम तन्हाई पसंद हो गए और अबसला वसलम ने गार हरा में खलवत नशीनी इख्तियार फरमाई और कई कई दिन और रात वहां मुसलसल इबादत और याद इलाही विक्र वफ़िक्र में मशगोल रहते जब तक घर आने को दिल न चाहता तोषा हमरा लिए हुए वहां रहते तोषा खत्म होने पर ही अहल्या मोहतरमा हजरत खदीजा रजी अल्ला के पास तश्रीफ लाते और कुछ तोषा हमरा लेकर फिर वहां जाकर खलवत गुजी हो जाते यही तरीका जारी रहा यहां तक कि अबसला वसम पर हक मुन्कशिफ हो गया और अबसलाउ्ला वसलम गार हराही में क्याम पजीर थे कि अचानक हजरत जब्राहल अल्लाम अबसला वसलम के पास हाजिर हुए और कहने लगे कि मोहम्मद पढ़ो अब अलैहि अले वसलम फरमाते हैं कि मैंने कहा कि मैं पढ़ना नहीं जानता अब सलाह अले वसलम फरमाते हैं कि फ़रिश्ते ने मुझे पकड़कर इतने ज़ोर से भींचा कि मेरी ताकत जवाब दे गई फिर मुझे छोड़कर कहा कि पढ़ो मैंने फिर वही जवाब दिया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं इस फरिश्ते ने मुझको नहायत ही ज़ोर से भींचा कि मुझको सख्त तकलीफ महसूस हुई फिर इसने कहा कि पढ़ मैंने कहा कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ फरिश्ते ने तीसरी बार मुझको पकड़ा और तीसरी मर्तबा फिर मुझको भींचा फिर मुझे छोड़ दिया और कहने लगा कि पढ़ो अपने रब के नाम की मदद से जिसने पैदा किया और इंसान को खून की फटकी से बनाया पढ़ो और आपका रब बहुत ही मेहरबानियां करने वाला है बस यही आयतें अलैहि वसलम हज़रत जब्राहल असलाम से सुनकर इस हाल में गार हिरा से वापस हुए कि अब सल्ला अल वसलम का दिल इस अनोखे वाक़ से कांप रहा था अबसला अला वसलम हज़रत खदीजा के हाथ तशरीफ़ लाए और फरमाया कि मुझे कम्बल उड़ा दो मुझे कम्बल उड़ा दो लोगों ने अबसला वसलम को कम्बल उड़ा दिया जब अबसला वसलम का डर जाता रहा तो अबसला अला वसलम ने अपनी जोजा मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ीअल्लाहा को तफसील के साथ ये वाक़ सुनाया और फरमाने लगे कि मुझको अब अपनी जान का खौफ हो गया है अबसल अल्लाह वसलम की अहलिया मोहतरमा हजरत खदीजा रजीअल्लाह ने अबसला वसलम की ढारस बंधाई और कहा कि आपका ख्याल सही नहीं है खुदा की कस्म आपको अल्लाह कभी रस्वा नहीं करेगा अब तो अखलाक फाजिला के मालिक हैं अब तो कुंबा परवर हैं बेकसों का बोझ अपने सर पर रख लेते हैं मुफलिसों के लिए अब कमाते हैं मेहमान नवाजी में अब बेमिसाल हैं और मुश्किल वक्त में आप अमर हक का साथ देते हैं ऐसे औसाफ हंसना वाला इंसान यूं बे वक्त ज़िल्त खुआारी की मौत नहीं पा सकता फिर मज़ीद तसली के लिए हज़रत खदीजा रजी अल्लाहन्हा अपसला वसलम को वर्काबन नौफल के पास ले गईं जो उनके चचाजाद भाई थे और जमाना जाहरीत में नसरानी मजहब इख्तियार कर चुके थे और इबरानी जबान के कातब थे चिनानचे इंजील को भी हसब मनशाए खुदाबंदी इब्रानी जबान में लिखा करते थे इंजील सरयानी जबान में नाजिल हुई थी फिर उसका तर्जमा इब्रानी जबान में हुआ वर्क़ा इसी को लिखते थे वो बहुत बूढ़े हो गए थे यहां तक कि उनकी बिनाई भी रुख्सत हो चुकी थी हज़रत खदीजा रजी अल्लाहन्हा ने उनके सामने अबसला वसलम के हालात बयान किए और कहा कि ये चचाजाद भाई अपने भतीजे मोहम्मद अलैहि वसल्लम की जबानी जरा उनकी कैफियत सुन लीजिए वो बोले के भतीजे अपने जो कुछ देखा है इसकी तफसील सुनाओ चुनाचे अब अलैहि वसल्लम ने अज़ अव्वल ता आखिर पूरा वाकया सुनाया जिसे सुनकर वरका बे अख्तियार होकर बोल उठे कि ये तो वही नामूस मुआज़ज राजदान फरिश्ता है जिसे अल्लाह ने हज़रत मोसा असलाम पर वही देकर भेजा था काश मैं आपके इस अहद नबूवत के शुरू होने पर जवान उम्र होता काश में इस वक्त तक ज़िंदा रहता जबकि आपकी कौम आपको इस शहर से निकाल देगी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसलम ने ये सुनकर ताज्जुब से पूछा कि क्या वो लोग मुझको निकाल देंगे हालाँकि मैं तो उनमें सादिक व अमीन व मकबूल हूँ फ़र्का बोला हां ये सब कुछ सच है मगर जो शख्स भी आपकी तरह अमर हक़ लेकर आया लोग उसके दुश्मन ही हो गए हैं अगर मुझे आपकी की नबोवत का वो जमाना मिल जाए तो मैं आपकी पूरी पूरी मदद करूंगा मगर वर्का कुछ दिनों के बाद इंतकाल कर गए फिर कुछ अरसा तक वही की आमद मौकूफ रही